तो जैसे ना भाई, आप लोग कैसे हैं आज? आज जो ये हमने फ़ोन अनबॉक्स किया, आप लोग देख सकते हैं पोको का M7 है। ये जो भाई और उनकी माँ है, आए थे। इन्होंने बोला कि हमें 10,000 के रेंज में जो आपके अनुसार अच्छा हो वो फ़ोन दीजिए। तो हमने सोचा जाना कि इससे बढ़िया जो ये रेंज बोल रहे हैं उससे बढ़िया कोई फ़ोन होने वाला नहीं है, क्योंकि इस फ़ोन में आपको 6 GB रैम मिल जाता है और 128 GB रोम मिल जाता है, और इसके साथ ही 5160 mAh का बैटरी मिल जाता है। बहुत हद तक फ़ोन वाटर रेसिस्टेंट भी है, और इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास भी देखने को मिल जाता है। बहुत ही अच्छा फ़ोन है, और ये कस्टमर उससे भी ज़्यादा अच्छे हैं। तो आज के लिए